उसमें चेंज क्या करना, मशीन सब ठीक ठाक है। ये साफट होती है। अच्छा वो साफ करोगे? नया डलेगा उसमें। ओहो उसमें इतना मत करो, ठीक है उसमें तो कंडीशन यार ये देखो। बताओ, हम भी साफट बनवाए, नहीं चेंज करो चलेगा कैसे वो? वो चल तो रहा है इतना। तो गर्म होने के बाद बंद हो रहा ना, ये नहीं देख रहे। जब चल रहा है तो लाए क्यों है? अरे स्लो चल रहा है ना। साफट में दिक्कत है ना, तरीके से चल रहा है।